नहीं मुझे मत कुचलना हाथी, मैं क्या बोल जाऊंगा। मम्मी बचाओ, ये हाथी मुझे उठा कर ले जा रहा है। अरे वो हाथी छोड़ दे मेरे बाबू को। मम्मी और तेज दौड़ो और मुझे बचाओ। चिंकी बाबू को तो हाथी उठा कर ले जा रही है और मम्मी भी उसके पीछे पीछे दौड़ रही है। तो अब क्या करें चिंटू, चल हम भी उस हाथी का पीछा करते हैं। मम्मी मम्मी बचाओ मुझे, मैं डूब रहा हूँ। अरे कोई तो निकालो मुझे यहाँ से। मम्मी अभी तक नहीं आई मुझे बचाने के लिए, लगता है अब ना बच पाऊंगा। मम्मी मम्मी जल्दी मुझे बचाओ हाथी से। ये बड़ा हाथी मुझे उठाकर पता नहीं कहाँ लेकर जा रहा है। मेरे बाबू को छोड़ दे हाथी, उसे कुछ मत कर। अरे हाथी छोड़ दे मुझे, चुप कर और चल मेरे साथ। मेरा बाबू एक कुएं में गिर गया है, तुम्हें उस कुएं में से उसे बाहर निकालना है। क्या तुम्हारा बाबू कुएं में गिर गया है? हाँ इसीलिए तो तुम्हें पकड़ कर ले जा रही हूँ वहाँ। ये कुआं तो बहुत गहरा है, मैं अकेले नहीं निकल पाऊंगा यहाँ से। मम्मी! बाबू बाबू मैं इंसान को लेकर आ गई। अब ये इंसान तुम्हें कुएं में से बाहर निकाल देगा। तो जल्दी कहो निकालने के लिए, ये पानी बहुत ठंडा है। चल इधर आ इंसान और कुएं में से निकाल मेरे बाबू को बाहर। अरे बाप रे, तुम्हारा हाथी बाबू तो बहुत बड़ा और मोटा है और मैं तो बहुत छोटा हूँ, मैं नहीं निकाल पाऊंगा उसे। क्या? अरे माई रे, दौड़ते दौड़ते मेरी सांसें फूलने लगी हैं। पता नहीं वो हाथी बाबू को लेकर कहाँ चली गई। अरे मम्मी बाबू कहाँ है? एक बड़ा हाथी उसे उठा कर ले गया उधर। तो चलो हम भी उधर चलते हैं। नहीं नहीं मैं अब और आगे नहीं जा सकती, मुझे उठा कर ले चलो। चिंटू तू पकड़ मम्मी के दोनों हाथ, मैं पैर पकड़ती हूँ। अब चल चिंटुआ। अरे हाथी थोड़ा और नीचे करो मुझे, मेरा हाथ तुम्हारे बाबू तक नहीं पहुँच पा रहा है। हाँ करती हूँ। अबे वो छोटा हाथी जल्दी से पकड़ मेरे हाथ को, मैं तुम्हें ऊपर खींच लूंगा। अरे अरे इंसान का बच्चा, तुम्हारा हाथ उखड़ जाएगा, तू मुझे नहीं उठा पाएगा। चल पकड़ मेरा हाथ जल्दी। ठीक है पकड़ता हूँ। अब मैंने तुम्हारे हाथी बाबू का सूंड पकड़ लिया है, अब जल्दी से मुझे खींचो ऊपर। अब खींच रही हूँ तुम्हें। बाप रे मत खींच हाथी, मेरा हाथ टूट जाएगा। देखो चिंटू और चिंकी, वो रहा हाथी कुएं के पास। जल्दी लेकर चलो वहाँ मुझे। मम्मी अब तो खुद से चल लो वहाँ तक, हम दोनों की हालत खराब हो गई है तुम्हें उठाते उठाते। अरे थोड़ी ही दूर तो और जाना है, बस ऐसे ही चलते रहो। खींचो जल्दी मुझे, खींचो ऊपर हाथी, मैं नहीं निकाल पाऊंगा इस मोटे हाथी को। अरे पकड़ मेरे बाबू को और उसे ऊपर खींच। नहीं नहीं मुझे ऊपर खींचो। अरे लेकिन उस हाथी के पास तो हमारा बाबू नहीं दिख रहा, कहीं वो हाथी बाबू को खा तो नहीं गया। चुप कर पगला कहीं का, हाथी इंसानों को नहीं खाता। अरे वो हाथी जल्दी खींचना रे मुझे ऊपर। ठीक है आजा ऊपर साले। बाप रे, उल्टा लटकते लटकते सब कुछ उल्टा दिखने लगा है मुझे। मम्मी वो देखो, बाबू उस कुएं में से बाहर निकला है, लगता है हाथी ने बाबू को कुएं में फेंक दिया था। अरे वो बाबू जल्दी से भाग कर आ जा यहाँ। अरे तुम सब जल्दी से यहाँ आओ कुएं के पास। नहीं नहीं हम वहाँ नहीं आएंगे। अरे जल्दी यहाँ आओ, इस कुएं में इस हाथी का बाबू गिर गया है, उसे निकालना है। क्या? जल्दी चलो रे सब वहाँ। जल्दी यहाँ से
सच में एक छोटा हाथी कुएं में गिर गया है।